First of all, every major endeavor requires an equal sacrifice. And the day I decided, I sacrificed all my comfort and luxuries to kill the big bison. And for the support and advice, Indus Defense Academy came from nowhere and converted me from a big bull to a lion. Indus Defense Academy is not like any other academy. It has given me exposure to many such things like international level shooting training to participation in prestigious events. They didn't even leave any military events. Now talking about the academics, I've been enlightened and honored by the teachers I've come across who are the best I've seen. From teachers teaching me English words I would have never thought about, to making math so easy to learn that a nutter like me was able to understand. Now talking about the features, Indus Defense Academy gives us AC rooms, 24/7 teacher availability, inbuilt laundry system, 24/7 electric supply with academy's own electric building capabilities, 24/7 internet access, people and vehicles always ready to go in case of emergency. It shows that we are not lacking in logistical department. But one thing everybody knows, but only a few are able to pull off, and that is guidance. With 3 ex-servicemen, we are not getting out of guidance any time soon. At the end, I'll only say that it's only the tip of the iceberg and I've got the wings to passion. Thank you. Shri Kaal Sahib, my name is Parvinder Singh. I'm from Ambala, Haryana, Haryana University. From my childhood, my dream was to become an officer in the army. This dream was completed. I had proper guidance. I had to keep all of this in mind. My mother gave me the Indus Defense Academy. ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬਦਲਾਅ ਆਏ, ਜਿਵੇਂ ਓਫਿਸਰਸ ਲਾਈਕ ਕੁਆਲਿਟੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਬਹੁਤ ਘਬਰਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟ ਹੋ ਕੇ ਸਭ ਨਾਲ ਬੋਲਦਾ ਹਾਂ। ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਹੋਸਟਲ ਬਾਰੇ, ਤਾਂ ਹੋਸਟਲ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਸੁਵਿਧਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਨ, ਜਿਵੇਂ ਨਹਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਗਰਮ ਜਾਂ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ, ਅਤੇ ਜਿਮ ਅਤੇ ਪੌਸ਼ਟਿਕ ਖਾਣਾ। ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਸਟਾਫ ਬਾਰੇ, ਸਟਾਫ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਸਟਲ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਏ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਸਲਾਹ ਸਲੂਕ ਜਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਡਾਊਟ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਉਹ ਸਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਹੋਸਟਲ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੱਲ ਕਰਵਾ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣਾ ਸੁਪਨੇ ਸੱਚ ਕਰਨ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਇੰਡਸ ਡਿਫੈਂਸ ਅਕੈਡਮੀ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਦਾਖਲਾ ਦਿਵਾਵੇ। ਵਾਰਮ ਗ੍ਰੀਟਿੰਗਸ, ਪ੍ਰਭਦੀਪ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਨੇਮ, ਹੇਲਿੰਗ ਆਲ ਦ ਵੇ ਫਰੋਮ ਬੈਂਗਲੋਰ। ਆਈ ਐਮ ਅ 12th ਗ੍ਰੇਡ ਸਟੂਡੈਂਟ ਐਟ ਦ ਇੰਡਸ ਡਿਫੈਂਸ ਅਕੈਡਮੀ। My passion is to join the Indian Armed Forces. And fortunately, motto of this academy is Wings to Passion. It's one of my greatest achievements that I stepped into this academy. I'm legend elevated since the past 2 years I've joined this academy. It's been a hell lot of development in terms of physical, mental and emotional as well. My CU, Colonel S.P.S. Chima, including all the staff members, they are open book. And my primary aim here is to at least acquire the perspective towards life, how they perceive things, how they perceive life, their personality attributes. And I succeed, and if I succeed in doing that, I'll be successful in life. Honestly, I'm made here. The kind of routine we follow, it gets into our habits, and that habits will eventually define our future. Moreover, I'm confident enough that the day I'll pass out from here, I'll be altered completely, and I won't regret that at all. At Indus Defense Academy, each and everyone is part of me and my success. The educational staff, the cook, the management staff, each and everyone is a bliss towards my life and my success. And I have my utmost faith in them.
This academy has been an extraordinary atom for me. In a nutshell, I am B1, I am an officer, and I behave like one, is what I've learned here. Thank you. मैं कर्नल SPS चीमा, मैं इंडस डिफेंस एकेडमी का डायरेक्टर हूँ। मैं मैकेनाइज इन्फेंट्री को बिलोंग करता हूँ। रिटायरमेंट के बाद मैंने ये एकेडमी शुरू की है, जिसका मकसद है कि हम कैडेट्स को ऑफिसर लाइक क्वालिटीज, पर्सनालिटी डेवलपमेंट और रिटन एग्ज़ाम में सक्सेसफुल बना सकें, ताकि वो ऑफिसर काडर में शामिल हो सकें। जो सबसे मुश्किल काम आज पेरेंट्स को लग रहा है कि उनके अभिभावकों को सही जगह नहीं मिल रही, जिससे बच्चे जो हैं अप्रोप्रिएट रिजल्ट्स नहीं दे पा रहे। इस गैप को पूरा करने के लिए हम लोगों ने इंडस डिफेंस एकेडमी की शुरुआत की। इस एकेडमी के अंदर डिफरेंट विंग्स हैं जो कि तैयारी करवा रहे हैं। उसमें NDA विंग, जिसके इंचार्ज कर्नल अनिल हैं। उसके बाद CDS विंग, जिसके इंचार्ज कर्नल SPS चीमा हैं। उसके बाद SSB विंग है, जिसके इंचार्ज कर्नल KJ सिंह हैं। रिटन एग्ज़ाम की जो तैयारी है वो मेरी देखरेख में होती है, और जो बच्चे ग्रेजुएशन करना चाहते हैं और प्लस टू करना चाहते हैं, उनको भी मैं ही सुपरवाइज कर रहा हूँ। इसके अलावा एकेडमी का एडमिनिस्ट्रेशन और एडमिशन की देखरेख मेरे द्वारा ही की जा रही है। अभी जो समझने की बात यह है कि ये जो इंडस डिफेंस एकेडमी है, इसमें क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं, जिससे कि हम बच्चों का ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़, पर्सनालिटी डेवलपमेंट, फिजिकल डेवलपमेंट और इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट किस प्रकार से हम कर सकें। उसके लिए हमारे पास फिजिकल फिटनेस के लिए जिमनेजियम है, शूटिंग रेंज है, फुटबॉल ग्राउंड है, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, हैंडबॉल और एथलेटिक्स का ग्राउंड है हमारे पास। इसके अलावा हम फ्लोर एक्सरसाइजेस और क्रॉस कंट्री भी कंडक्ट करते हैं। इन सब चीज़ों से लीडरशिप और फिजिकल फिटनेस बच्चे की हम डेवलप करते हैं। जो हमारा SSB विंग है, वो बच्चों को पर्सनालिटी डेवलपमेंट के गुर सिखाता है। और अगर हम मोटे तौर पे देखें तो सबसे बड़ी कमज़ोरी जो बच्चों की हमने देखने की आई है, वो कम्युनिकेशन स्किल्स की है। उसको भी हम लोग जो हैं स्पेशल टीचर्स के ज़रिए बच्चों के जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं उनको हम एक आला दर्जे पर लेकर आते हैं। अभी समझने की बात है कि किस किस के ज़रिए जो है बच्चा आर्मी में ऑफिसर बन सकता है। एक तो है अंडर ग्रेजुएट, एक ग्रेजुएशन के बाद। अंडर ग्रेजुएट एंट्री के लिए हम लोग नेशनल डिफेंस एकेडमी की तैयारी करवाते हैं। JEE के साथ साथ प्लस टू का अच्छा रिजल्ट आने पे बच्चा टेक्निकल एंट्री के ज़रिए भी निकल सकता है। इन दोनों की चीज़ें, दोनों एंट्रीज़ की हम जो है तैयारी करवाते हैं। इसके अलावा कम्बाइंड डिफेंस सर्विसेज ग्रेजुएशन के बाद, इसमें लड़के और लड़कियां दोनों की हम तैयारी करवाते हैं। लड़के जो है उनको कम्बाइंड डिफेंस सर्विसेज के लिए तैयारी करनी होती है, और हम ग्रेजुएशन भी साथ ही करवा रहे हैं। सिमिलरली गर्ल्स के लिए भी ग्रेजुएशन और ऑफिसर ट्रेनिंग अकेडमी की हम तैयारी यहाँ पर करवा रहे हैं। हमारे पास SSB को हैंडल करने के लिए
कंप्लीट इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसके अंदर ऑप्टिकल कोर्स और डिस्कशन रूम्स, ये सब चीज़ें हमारे पास अवेलेबल हैं। इसके अलावा हमारे पास अच्छी फैकल्टी है जो कि रिटन एग्ज़ाम की तैयारी करवाती है, जिसके अंदर डॉक्टर बलजीत, आईआईटी से नवीन और फिजिक्स केमिस्ट्री के टीचर्स हैं हमारे मिस सिमरन और मिस कामनी, दोनों ने एमएससी और बीएड की हुई है। इसके अलावा हमारे पास सूबेदार पाल हैं जो कि बच्चों को ड्रिल और एनसीसी की एक्टिविटीज़ जो हैं वो करवाते हैं। जो भी बच्चा या कैडेट हमारे पास आता है उसको हम एनसीसी में भी नामजद करवाते हैं, जिससे कि जो एनसीसी की एंट्री है उसमें भी बच्चा जा सकता है। अभी हमारे पास जो बच्चे ऑलरेडी सक्सेसफुल हो चुके हैं उनमें गुरिंदर, सरताज, जसकीरत, राहुल, कपिल, दलजीत, ये ऐसे कैडेट्स हैं जिनको सक्सेस मिल चुकी है। अभी एक शब्द मैं यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर और बाकी चीज़ों के बारे में बताना चाहूँगा। हमारे पास एक एयर कंडीशन हॉस्टल है, क्लासरूम्स भी एयर कंडीशन हैं और सब देखरेख जो है इस प्रकार से है कि हम लोग जो है बच्चे को एक अच्छी फैसिलिटी दे सकें और अच्छी फैसिलिटी के ज़रिए ही बच्चा जो है सक्सेसफुल हो सकता है। अब बात आ गई ट्रेनिंग की। ट्रेनिंग के लिए हमने यहाँ का रूटीन, बच्चों का सुबह 5 बजे शुरू हो जाता है जिसमें पीटी, ड्रिल, उसके बाद ब्रेकफास्ट, फिर क्लासेस, सीबीएसई की क्लासेस या एनडीए की क्लासेस, उसके बाद लंच ब्रेक, फिर उसके बाद अगेन क्लासेस, फिर इवनिंग में स्पोर्ट्स एंड गेम्स या शूटिंग, और उसके बाद डिनर, घंटा दो घंटा पढ़ाई और 10 बजे स्विच ऑफ। तो बच्चों का जो रूटीन है वो कम्प्लीटली सुपरवाइज्ड है, कोई भी बच्चा जो यहाँ पर जो आया है वो अनसुपरवाइज नहीं रहता। एक शब्द और कहना चाहूँगा, पंजाब में सरकार ने 2 अकेडमियाँ बनाई हैं जिसमें माई भागो लड़कियों के लिए और महाराजा रंजीत सिंह अकेडमी बॉयज़ के लिए एनडीए के लिए उन्होंने बनाई है। उसी तहत जो फैसिलिटीज़ बच्चों को कैडेट्स को इन 2 अकेडमियों में मिल रही है, सिमिलर फैसिलिटीज़ हम भी यहाँ प्रॉपर प्रोवाइड कर रहे हैं। अभी हमारे पास 45 स्टूडेंट्स हैं जो कि एनडीए एग्ज़ाम में अभी 18 अप्रैल को जो है अपीयर होंगे और जब रिजल्ट्स आएंगे तो हमें पता चलेगा कि हम लोग जो हैं कहाँ स्टैंड करते हैं। इसके अलावा जो है विज़िट करके फैसिलिटीज़ को देखा जा सकता है और जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने अपना एक्सपीरियंस जो है शेयर किया है जिसको कि आप देख सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।